हेलो फ्रेंड, वेलकम टू अवर चैनल स्टडी टाइम। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले समय में जो भी हम वीडियो अपलोड करें उन सबका नोटिफिकेशन आप सबको तुरंत मिल सके। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम 27 तारीख तक एसआई यानी कि आरपीएफ सब इंस्पेक्टर में अभी तक सारे जोन में कुल कितने एप्लीकेशन आए हैं और एक सीट पर कंपटीशन कितना है वो देखेंगे, और किस जोन में अप्लाई करना सबसे सेफ रहेगा, नौकरी भी पक्की हो जाएगी, उसके बारे में हम देखेंगे। तो दोस्तों, पूरा वीडियो ज़रूर देखें जिससे कोई भी जानकारी छूटे नहीं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि ग्रुप ए में अभी तक 1,88,193 एप्लीकेशन आए हैं 27 तारीख तक, और यहाँ पे 126 सीट मेल्स के लिए है और 52 सीट फीमेल्स के लिए, यानी कि टोटल मिला के देखें तो 178 सीट होता है। और यहाँ पे 25 तारीख का जो हमने वीडियो अपलोड किया था तो उस टाइम पर एक सीट पे कंपटीशन 893 लोगों का था, जो 27 जून यानी कि 2 दिन में ही ये बढ़ के हो गया है 1056 लोगों का, यानी कि करीब देखें तो 163 लोगों का इंक्रीमेंट हुआ है। यानी कि देख सकते हैं कि 2 दिन में कितना का बढ़ोतरी हुआ है, 163 लोगों का। उसके बाद दोस्तों, ग्रुप बी में अभी तक 1,77,042 एप्लीकेशन आए हैं, और यहाँ पे मेल्स में 144 सीट है और फीमेल्स में 56 सीट, यानी दोनों मिला के देखें तो 200 सीट हुआ है। यहाँ पे जो 25 तारीख का कंपटीशन था फर्स्ट सीट वो 745 लोगों का था, जो 27 जून को बढ़ के हो गया है 885 लोगों का, यानी कि करीब 140 लोगों का बढ़ोतरी हुआ है एक सीट पे। उसके बाद ग्रुप सी है। ग्रुप सी में 3,14,025 एप्लीकेशन आए हैं, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा सीट है। यहाँ पे मेल्स में सबसे ज़्यादा सीट है और फीमेल्स में भी सबसे ज़्यादा सीट है। यहाँ पे मेल्स में 287 सीट है, फीमेल्स में 112 सीट है, दोनों मिला के देखें तो 399 सीट होता है। और यहाँ पे 25 जून को कंपटीशन 654 लोगों का था, जो 27 जून को बढ़ के हो गया 786 लोगों का, यानी कि करीब 132 लोगों का कंपटीशन बढ़ गया है 2 ही दिन में। उसके बाद ग्रुप डी है। तो ग्रुप डी में 3,78,819 एप्लीकेशन आए हैं। यहाँ पे मेल्स के लिए 173 सीट है और फीमेल्स के लिए 69 यानी कि 69 सीट है, दोनों मिला के देखें तो 272 सीट है। और यहाँ पे 25 जून का जो कंपटीशन था पर सीट पे 1305 लोगों का था। हम देख रहे हैं कि दोस्तों सबसे ज़्यादा कंपटीशन ग्रुप डी में ही दिख रहा है पर सीट के हिसाब से, और 27 जून को मतलब 2 दिन में ही इसका कंपटीशन बढ़कर 1561 लोगों का हो गया, यानी कि करीब 256 लोगों का कंपटीशन एक सीट पे करीब 2 ही दिन में बढ़ गया है। ये जो मतलब 1000 के पार पहुंच चुके हैं, यहाँ पे शायद 30 तारीख तक आते आते 2000 के ऊपर ही कंपटीशन पहुंच जाए। फिर ग्रुप ई का देख लेते हैं। तो ग्रुप ई में अभी तक 12,168 एप्लीकेशन आए हैं। यहाँ पे मेल्स के लिए 30 सीट है और फीमेल्स के लिए 12 सीट, यानी कि दोनों मिला के देखें तो 42 सीट है, और सबसे कम सीट ग्रुप ई में ही है। यहाँ पे 25 जून को जो कंपटीशन है वो 245 लोगों का था, जो 27 जून को ये कंपटीशन बढ़ के हो गया है 288 लोगों का, यानी कि करीब यहाँ पे 43 लोगों का कंपटीशन एक सीट पे बढ़ा है। उसके बाद ग्रुप एफ देख लेते हैं। ग्रुप एफ में अभी तक 32,685 एप्लीकेशन आए हैं। यहाँ पे 59 सीट है दोस्तों। यहाँ पे हम आपको बता दें कि यहाँ पे खाली मेल्स के लिए ही सीट है, यहाँ फीमेल्स के लिए कोई सीट नहीं है। और यहाँ पे 25 जून को 481 लोगों का कंपटीशन था पर सीट पे, जो 27 जून को बढ़ के हो गया है 552 लोगों का, यानी कि यहाँ पर करीब 71 लोगों का कंपटीशन 2 ही दिन में बढ़ गया है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कंपटीशन 2 दिन में 256 लोगों का ग्रुप डी में बढ़ा है, और उसके बाद ग्रुप ए में 163 लोगों का कंपटीशन बढ़ा है, और उसके बाद 140 लोगों का कंपटीशन ग्रुप बी में बढ़ा है। यानी आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कंपटीशन ग्रुप डी में है, उसके बाद ग्रुप ए में है, और उसके बाद ग्रुप बी में है। यानी कि अगर आप अच्छा सेफ जोन चाहते हैं तो आप ग्रुप सी, ग्रुप एफ और ग्रुप ई में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, मैं ज़्यादा प्रेफरेंस ग्रुप ई का नहीं दूंगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम सीट है। भले पर सीट के हिसाब से कंपटीशन कम है, लेकिन यहाँ पे सीट भी कम है। मतलब अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो आपको उतना ज़्यादा कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है, लेकिन अगर आप ग्रुप सी में अगर अप्लाई करते हैं तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे सीट है, और यहाँ पे कंपटीशन भी कम रहेगा। और इस सीट के हिसाब से अभी भी देखें तो यहाँ पे 786 लोगों का ही कंपटीशन है। बाकी सब जोन में तो 1056, 885, 1561 जैसे मतलब कंपटीशन पर सीट के हिसाब से चल रहे हैं। और ग्रुप ए हो गया, ग्रुप बी हो गया, ग्रुप डी हो गया, तो यहाँ पे 30 तारीख तक आने तक शायद 2000 के करीब भी पहुँच सकते हैं। मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ तो ग्रुप डी है वो तो 2000 के पार कंपटीशन जाएगा ही, ये तो पक्का है। दोस्तों, आरपीएफ कांस्टेबल का भी हमने
26 तारीख तक का कितना फॉर्म आया है उसका भी हमने वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ। और उसके साथ साथ ही RPF SI 2018 का कट ऑफ कितना रहेगा उसके बारे में भी हमने वीडियो डाला है, तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों, आप सबको यह वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलें, और ऐसे ही जॉब रिलेटेड जानकारी के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।